जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना सब खैर नाल दोस्तों वेलकम थी गया एक नवे व्लॉग दे विच। ते भाई जान तो जुमातुल मुबारक दूजा रमज़ान शरीफ दा मुबारक थी गया। इमरान भाई अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना सारे बैठ ठीक हो सो कि जिवें कि अरशद भाई तो आखे ने कि दूजा रमज़ान दा जुमा मुबारक तो मुबारक होवे। ते मैं दी तबीयत थोड़ी ख़राब नहीं है तो मेरे को एक नाला निकल गया ते आप जुलदे घूमते फिरदे ऐसा चलो फिर आना चलो मका शुरू ते बाकी सब चेक करते देखने कि वीडियो रख दिए ते जे बकाया से तुम्हारे वास्ते टाइम करते व्लॉग बनते रहने से व्लॉग पूरा इकट्ठा करो ते सब्सक्राइब भी सब कर गिनो जे कितनी दिन मेहरबानी उन्होंने बकाया जरा वीडियो देखे और सब्सक्राइब लाजमी करे कमेंट भी अच्छे से किया करो। तो भाई जान जी मैं तो पता है अज जुमातुल मुबारक है ते रमज़ान शरीफ दा दूजा जुमा है। तो माशाल्लाह मौसम चेक कर सकते हो तुसा सवेरे सवेरे बारिश हुई है, बड़ी वीआईपी बारिश हुई है। सुनिया क्या हाँ ए सुनिया हम यार बड़ी सवेरे सवेरे फनी वॉइस भेजी इसमें लेकिन मैं सुनी भी है वो तो पता है आप शेयर तो नहीं से कर सकते मगर जितना थी भाई राग सपोर्ट करो भाई जान। आज आप घूमसू फिरसू वीआईपी माहौल है माशाल्लाह खूबसूरत मौसम है कणकी की रौनक मजाक नहीं चार साल मौसम है आज तो मैं रोज़ा रखे नहीं अल्लाह ताला मेरे होते रहम कर दे मेरे होते। हाँ भाई जान जी पता था को रमज़ान शरीफ है तो इमरान भाई जुमे माशाल्लाह रोज़ा रखे न रहने क्योंकि यार इन्हों का काम है थोड़ा सख्त है तो ही चीज़ पिछू जुमे ही रोज़ा रख सकते हैं। सिला थपेरी वो जान दो सो यार ईटा थपे ने जेड़े उन्होंने काम कितना सख्त होने जेरे बिरा काम करे बैठे थे उन्होंने पता हो सके भाई की हिसाब का वो काम है ना। तो भाई जान असा हाली वेने पे फिलहाल टुरदे आज ज़मीन द गेड़ा ही लेसूँ तो ऊँ तो इलावा मच्छी फार्म जूसूँ मच्छी फार्म जूसू है जरूर इंशाल्लाह जूसू हाँ मच्छी फार्म जूसूँ तो हुण असां जिवें कितें पुजदे हैं तो वाल तुहानूं मुखातिब थींदे हैं। हाली ये चेक करो माहौल चेक करो तुसां केड़ा सोहना माहौल है। जी भाई जान जिवें कि तुहानूं पता है मैं तो इमरान भाई ने जुमा अदा कर कीते ते भला एक दफ़ा सारे बिरावां नूं थी गया जुमा मुबारक ते हुण आपां वेंदे पे मच्छी फार्म जी गाल आपां तां व्लॉग दे विच कीती हासे इमरान भाई मच्छी फार्म खैर मुबारक बढ़िया करो मैं बनाया होता मच्छी फार्म लिखे ने देख देख बच्चा है सही हो गया मुझे तो अपनी पूरी मच्छी दिखाऊंगी दे दें भाई जान मच्छी फार्म में मच्छी देखते हैं दुआ करो मच्छी आज सामने वाजे हो ना हूँ तो इलावा कणकी देख सकते हो तुसा माशाल्लाह हुण कणकी का रंग बदलता वधे ते उम्मीद करें कि चंद एक अरसे दे विच मतलब कि रंग गाढ़ा से गही शुरू थी वैसे इवें गल है इमरान भाई गल ठीक है जुलते पे मच्छी फार्म हवा चली खड़ी भाई जान जिवें देख सकते हो मेरे चाचू हैं ठीक है ना इन्हें कने आप पूछे कि मच्छी फार्म देखने इन्हें आके वजो चक्कर लाओ वाल आते दसे ना इवें गल भाई गल है इवें ना भैया ठीक है हुण जुलते पे मच्छी देख खान जुलो ये क्या देखनी हो जंजी में ओ निका खूब पिटा थी गए हैं खूब पिटा थी गए खूब पिटा थी गए ये जारी के रहिए भाईजान खूब डेढ़ नाल थी गए मतलब के पिटा थी गए महाराजा ने छोड़ दे गए यार वो डेढ़ निकल है ना खुद आ मिट्टी मतलब प्रेशर दिता था डेढ़ ही निकल आया यार सही संग आके डेढ़ थी गए भाईजान जिवें कि तुम देख सकते हो मच्छी फार्म में आ गए हैं तो मगर मच्छी नजर आने आज भी असार थोड़े घाटे नजर दे पैन क्या इरादा है इमरान भाई क्या लगता है कोशिश करे से नजर आवे लगती मुश्किल है जो नजर आवे हैं लगती मुश्किल है जो नजर आवे कोशिश करे जो नजर आवे यार भाईजान कोशिश कर रहे हैं इमरान भाई देख यार ताड़ यार कितों कोई सीन कर रहा यार मच्छी छोटी छोटी मच्छी मगर हुण तक निजरदी नहीं भाई क्या सीन है यार। इमरान भाई मिट्टी सटे ने बैठन भाई जान देखते पे हैं अल्लाह खैर करे मच्छी यार निजर ही वजे ना कोई इकड़ दुकड़ का निजर ही पो यार तो कोई दिखाऊँ तुसा के सो के पता नहीं खाली पानी अचवान खड़े दे क्या सीन है इनका। इमरान कुछ कर भाई कर कुछ कर इमरान कुछ कर तू बीमार दे वेज आवनो तू बीमार मच्छी पकड़ा कोई इकड़ दुकड़ दाना तो पटेगा ओबलेज पता क्या नहीं जुलू मैं तो उड़े चेक करो ही हूं मैं शायद उड़े बड़ी बड़ी हो मच्छी जोल चलो भाईजान ओ बेतला पे जुलते चलो ओ बेतला दे यार आधे उठा मता हो बड़ी बड़ी मच्छी कोई पता क्या नहीं यार इतना दूजा त्रीजा जुमे मैं डेली मतलब कि मच्छी चेक करने के जांदा रहना ते चेपरा खड़े थे तुम देख सकते हो उड़े जुलते ओ बेतला ते
ऊँ तलाऽ दा सीन देखते हैं कि भाई क्या सीन है, क्या माहौल है ऊँ तलाऽ दा। उड़े में देख सकते हो पानी तुसा देखो कि फ्रैश लगदा रहना है पानी। ओ जंजी में होले टोर मेरा साथ चढ़दा है भाई। तुसा देख सकते हो उन्होंने सोलर ते ये जेड़ा सैटअप बेंदा पे ये सारा चलिया वेंदे उथा ही पानी उथा ही वेंदा पे डायरेक्ट। ते ऊँ तो इलावा क्या दिन में ऊँ तो इलावा हाँ पानी का हर कोई मोल लेने अल्लाह वास्ते कोई कहने ना हो बेरा जंजी में कोई चंगा काम करे प्लेटा ला वेखना फ्री बिजली है ना चलो फ्री तड़े में मजदूरां को गरीबां को पानी। हाँ भाईजान इमरान भाई की अपील को सुनिया वञे जे उते तक सुनिया वञे। क्या पानी ये पानी पता कहीं खूह चो तो नहीं आता खूह दे जो गंदा पानी रहने वो मच्छी आई ओए वो चौक गया वो बाकी मच्छी है लगदा थी मैं बट्टा मारे देख के वीडियो ये तक है ना वीडियो कोई नहीं यार मेरे को लगता मच्छी टाप मारी लगदा था ये इतनी बड़ी मच्छी भाई मुझे धुलम किधर देख हम एक वांगा देखते मैं भाई हाँ है किधर यार उतना टप मारी है कोई चीज़ भाईजान आसा गाल करने के से यकदम धुलुल दी आवाज़ आई है जिवें कोई टप मारी ना ते वो टप लगे ना वो ऊँ जगह ते तुसा देख सकते हो कि ऊँ जगह ते टप लगे। इमरान भाई कोई हुक्म करो भैया यार कोई है कहना बट्टा कहाँ थी मारा मैं लगता है मच्छी बट्टा यार थोड़ा खाली पे खाली पानी करने पाता दूर दूर तक कोई बंदा नहीं नजर पे देख सकते हो तुसा ते ऊँ तो इलावा यार माहौल बढ़िया है। मच्छी सामने आई है मेरे को लगता है शर्म कर गई मच्छी आपने कहने भाईजान शर्म कर गई कैमरे सामने ना आना चाहिए कैमरे के सामने क्या यार इतनी जड़ थी कि नहीं तलाक को घम तो मेरा दिमाग ख़राब थी गई। यकीन कर कि मैं पिछले इन्हें आखन पिया इन्हें को कि भाई मच्छी देखसू मच्छी बताने को नहीं आती भाई ना मूड ही खावन को आती पी है। मैं पता क्या करा कैमरा चलाना मैं तू भी मच्छी पकड़ते हैं मच्छी दिखा यार ज्यादा की ना घर मेरे नाल मैं तो सही था भैया मच्छा में खा वजन वाल पहले कौन ना को पोछा झिका ना वाल बुढ़िया होता वाल मेरे को तो चाणा पे गोलन के उतना ही झिका उसे जितना ओ ओड़े ओ है जितना वो ज्यादा झिका है हैं ये ज्यादा झिका पानी खड़े थिया गप गप थी यार क्या सीन है यार इमरान कोई सीन कर यार मच्छी दिखा आज। यकीन करके मैं दूजा जुमा यार आंदा खड़ा मच्छी फार्म देखने की मगर मच्छी कोई नजरती नहीं भाई कोई वटा शर्म आ रहा वही इमरान ये डेल बला सेंटर थाटा वो यार किनारे तो खुद मच्छी मेरे ख्याल है क्या है पानी में बेहोश है क्या है खुद निकलने का ना ही क्या नहीं यार हैं रोज़े रमज़ान है रोज़े रखी पिया उसे भाईजान इमरान भाई की गाल बजाए मगर यार यकीन करो कि बड़ा परेशानी है यार मेरे कितने मैं डेली हर इन्हें चाहना कि भाई और एक मिट्टी कितने यार इमरान ये क्या करना भाई मच्छी है और मच्छी कितने यार मच्छी यार देखनी है यार मैं चलो मच्छी देख सू कोई सोनी वाला मच्छी थी खड़ी उसे तो ऊँ तो नजर क्यों नहीं आनी यार इतने अरसा थी कि मच्छी नजर आनी चाहिए यार मच्छी वाकई नजर आनी चाहिए इवें ना हां यार मच्छी का पता नहीं क्या सीन है यार कोई काटता नहीं क्या बिचू हैं कोई काटता नहीं क्या बिचू मच्छी पता क्या नहीं यार पता ही है मच्छी ना था यार आनी चाहिए इतनी मेहनत की दिखा इसलिए कम से कम बाहर नजर तो आवे भाईजान ए देखो ए तुसा तला देख सकते हो ऊँ तो इलावा ओ देखो ओ पड़वे पे उथा भी उन्होंने मच्छी पावनी है उड़े जिले मच्छी शिफ्ट करें पे उसने आप कोशिश करे सो कि जिले मच्छी हो तो मतलब के क्या आदन भाई बच्चे छोटे खेलते आंदे उथा शिफ्ट करन किते तो ओ जिवें असी आप डायरेक्ट उथों वो शूट आउट करे सो चाचू को आप आखी जूसू आप चाचू को आखी जूसू कि भाई चाचू जिले शूट आउट करे सो अस उथों ही डायरेक्ट आते शूट आउट होंदे भाई शूट होंदे वीडियो शूट हाँ वीडियो शूट आप हूँ क्योंकि मेरे को लगता है कि इन तला दे जरे अथार है ना मेरे को 6 महीने भी मच्छी नहीं दिखे ना पता नहीं ना मसला क्या है मेरे नाल गाँव वाले पता लगा हाँ यार मुँह क्या यार खुद छोटी थी वजह तो चलो संगत है कैसे वाकई भाई मच्छी इना दिखाई है साकू काली एकदम पानी भरा गए निजर तक यार पूछा क्या हफ्ता है चौथा हफ्ता है चौथा हफ्ता है तो मच्छी वो तो इलावा देख सकते हो उन्होंने सैटअप पहले भी तो अपनी खा गया से हुण भी देख सकते हो कि भाई उन्होंने ये प्लेटा उन्होंने सारा अपना निज़ाम है तो वो तो इलावा क्या है
हूँ तो इलावा मच्छियां तो मच्छी नजर नहीं इहो तलाव है जिन मच्छियां ते मगर नज़र साहब कि नहीं आती ये तो इवें गाल ये गल है मैं तो ना कोई तालाब भी बदलाव है तालाब बदलाव है यार भाईजान क्या मशहूर है तालाब आखो ही ना कोई तालाब बदलाव है हैं चलो हूँ तो इलावा भाईजान आप जुलते पे हैं कितना वैसे हूँ जुलदे उन्हें को पूछते हैं जो कढ़ने थी हाँ जुलते हैं चाचू ने पूछते हैं जो भाई क्या सीन है क्या नहीं ते मच्छी को दाना था सटने का क्या नहीं सटने खड़े मच्छी क्यों नहीं बदली पे क्या वजह खुराक सटने पे क्या नहीं सटने पे क्या सीन है जो मच्छी 1.5 महीने थी ना सामने से रोजाना चक्कर शिकर लाते वाले वेने से जहाज जुमे मच्छी ना बथड़ते हम देना कोई चाहिए ना नजर हम दे विषय हाँ क्या सीन है पता नहीं क्या है भाईजान ये आप कुछ सुनना करते थे ऊँ तो इलावा कड़े तुसा देख सकते बहरहाल असा अज या कल दे अज दे व्लॉग या कल दे व्लॉग वाला भी मजीद विजिट करे सू जमीन का तो कणक तो दिखे सू कि भाई हुण VIP माहौल पड़ाई जाती है कणक इवें गल भाई गल है महीने 2 महीने तक लग रहा है कहीं शुरू थी वैसे भाईजान महीने 2 महीने तक कहीं शुरू थी वैसे आप हुण जुलते हैं चाचू क्या बढ़िया बताए मच्छी साहब तो नहीं भाईजान जिवें तो आपको पता है आप आला बनाए हम चाचू करे चक्कर मगर गाल ये है कि चक्की चले करे आवाज समझ नहीं हाँ जब वाला पावन रह पड़ता कोई सिस्टम देने आए वे पर कहना चेपर हाँ चे पर जेरी वाला है हाँ ये ना सही ये खड़ी तड़ी कणक को फना फिदा कर दे बना क्योंकि हुन कणक की मौसम आने लिए ना ये वजह तो इत्तेफाक कर दे कणक सारी प्रभात मुराद क्या है क्या करें ये कपे दिए दाना बचाना पड़े दिए भाईजान ये चेपर मशीन है तुम देख सकते हो चेपर मशीन के सामने आप खड़े थे तो ये डू चेपर मशीन है इन्हों की पिछली दफ़ा सर्विस थी होनी हुण दफ़ा थी गई है कणक का इंतजार है ये चेपर मशीन है जिदा कोप लवेने ना कोप लगती है कोप दाने मिलेनी है तो ये भूं बढ़ेंदी है इवें गल भाई गल है राइट हाँ तो ये हाँ ये पैम शैप वो पैम देखते पे वो पैम जरा ना उन्हें ट्राली नाल कनैक्शन थी ने वो पिछू एक ट्राली भी बची हुई होती है जेड़ा कि खून नाल दे नाल स्टॉक करें दी वेनी वाल ये ट्राली जितना इन्ना सटवांगड़ी होवे जमीन वाले उठा ही साट देंगे इवें गल है तो चाचू नाल देखते हैं कि अगर आपकी गाल थी सकती है तो ठीक है नहीं थी सकती तो वाली ठीक है क्योंकि हुण वो करें करें कम तो वो अपना काम ना छोड़ें सारे पिछू तो ही चीज़ आप व्लॉग करे सो इतना ही एंड हाँ इतना ही एंड करे सो बाकी तो आपको व्लॉग पसंद आवे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर लाजमी कराए यार सब बड़ी मेहनत करें यकीन करो कि साथ मैं नहीं पता कि अगर इन्हें कोई गलती होती है ना तो दस लीता करो इवें गल भाई गल है तो दस लीता करो कि भाई जान तुम इन जगह से गलती करें तो दस लीता करो ताकि आप अपनी गलती सेट करो तो व्लॉग पसंद आवे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर लाजमी कराए अपने भरा को अपने दुआ में याद रखाए अल्लाह हाफिज़ अल्लाह दी मान।